राजा प्रजा शंकर मारे
ਜਾ ਪਰਜਾ ਸਮ ਕਰ ਮਾਰ। ਲਿਆਜ ਰਾਜੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪਰਜਾ ਵਿੱਚੋਂ, ਨਾ ਗਰੀਬ ਤੇ ਨਾ ਅਮੀਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫਰਕ ਰੱਖਦਾ। ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਯੋਗ ਸਾਧੇ ਹਨ, ਧਾਰਨਾ ਧਾਰੀਆਂ ਹਨ, ਪਰਬਤਾਂ ਦੀਆਂ ਚੋਟੀਆਂ ਤੇ ਜਾ ਚੜੇ ਹਨ, ਕਰਾ ਮਾਤਾ ਵਾਲੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਨ, ਅੰਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਾ ਪਿਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਸਾਫ਼ਰ ਖਾਨਾ ਹੈ, ਜੋ ਆਇਆ ਸੋ ਚੱਲ ਸੀ, ਸਭ ਕੋਈ ਆਈ ਵਾਰੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਸੁਖੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਦੁੱਖ ਪਾਏਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗੰਢ ਇੱਕ ਦਿਨ ਖੁੱਲ੍ਹਣੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਵਾਸਾਂ ਦੀ ਗੰਢ। ਜਿਵੇਂ ਆਖਿਆ ਹੈ, ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਗੰਢ ਉਠੋ ਲਿਖਿਆ ਆਇਆ ਰਾਮ। ਗੰਢ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਈ, ਲਿਖਿਆ ਪਰਵਾਨਾ ਆ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਉਠੋ ਬਈ। ਜਾਣਾ ਬਰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਇਹ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਾਪ ਕਮੱਤੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨਰਕ ਨੂੰ ਜਾਣੇ, ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜਪਿਆ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦਰਗਾਹ ਨੂੰ ਜਾਣੇ। ਪਰ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਲਿਖੇ ਨਾ ਟਲਣੇ। ਇਹ ਸਾਹ ਜਿਹੜਾ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਇਹਨੇ ਟਲਣਾ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਨ ਜਿੰਦੂ ਕੋ ਸਮਝਾਏ, ਇਸ ਜਿੰਦ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦੇ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਨਾ ਨਿਕਲਦੀ, ਇਹ ਜੀਵਣਾ ਲੋੜਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਪਿੰਜਰ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਛਡਾ ਲੈਣਾ, ਸਿੱਧੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਛੱਡੇਗੀ ਤਾਂ ਇਹ ਪਿੰਜਰਾ ਹੱਡੀਆਂ ਦਾ ਕੜਕਾ ਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਲੈਣਗੇ। ਜਿੰਦ ਨਿਮਾਣੀ ਕੱਢੀਏ ਹੱਡਾਂ ਤੂੰ ਕੜਕਾਏ। ਪਰ ਜਿਸਨੇ ਚੱਲਣ ਵੇਲੇ ਉਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਤਿਆਰ ਬੈਠਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜਾਣਾ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਹੀ ਮੁਸਾਫ਼ਰਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਾਮੂਲੀ ਮੁਸਾਫ਼ਰ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਵਾਟ ਵਟਾਊ ਰਾਤ ਸਰਾਈ ਵਸਿਆ, ਵਾਟ ਵਟਾਊ ਰਾਤ ਸਰਾਈ ਵਸਿਆ, ਉਠ ਚੱਲਿਆ ਪ੍ਰਭਾਤ ਮਾਰਗ ਦੱਸਿਆ। ਉਹ ਸਮਝਦਾ ਮੈਂ ਕੌਣ ਵਿਚਾਰਾ ਹਾਂ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਆਏ ਅੰਤ ਉਹ ਵੀ ਚਲੇ ਗਏ, ਤਾਬ ਉਨਕੇ ਦੇਖਣੇ ਕੋ ਨਾ ਲਾਏ, ਕਿਆ ਕਿਆ ਪਰੇ ਸੀਨ ਥੇ, ਆਏ ਚਲੇ ਗਏ। ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਕਿ ਜਾਣੇ, ਬਲਕਿ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਣ ਦਾ ਦਿਨ ਲਿਖਾ ਕੇ ਆਉਂਦਾ। ਸਹਿਬਾ ਦਿਨ ਮਰਨ ਲਿਖਾਏ ਮੰਡਲ ਮੈਂ ਆਏ, ਮਰਨ ਦਾ ਦਿਨ ਲਿਖਾਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਮੰਡਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਆਇਆ। ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਗਏ ਤੇ ਦਿਨ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦਾ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਹੀ ਸਹਿਬਾ ਦਿਨ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਸੰਭਾਲ ਤੂੰ ਸੋ ਦਿਨ ਨੇੜੇ ਆਇਓ। ਉਹ ਦਿਨ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਪਿਆ ਆਉਂਦਾ ਹੀ। ਤਾਂ ਕੋਈ ਆਖਦਾ ਨਾ ਬਾਕੀ ਮੇਰੀ ਹੁਣ ਨੌਕਰੀ ਕਿਤਨੀ ਕੁ ਹੈ, ਇਹੀ ਸੋਚਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਚਾਰ ਪੈਸੇ ਜੋੜ ਲਵਾਂ। ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਏਡਾ ਫਿਕਰ ਤੇ ਅਗਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸਹਿਬਾ ਦਿਨ ਸਾਈ ਜਾਏ ਸੰਭਾਲ, ਜਿੱਥੇ ਜੀ ਤੋਂ ਵੰਜਣਾ ਉਸ ਜਾ ਨੂੰ ਵੀ ਕਦੇ ਸੰਭਾਲੀ ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ ਜਾਣਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਡਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੌਤ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਹੀ ਡਰਦੇ, ਕੋਈ ਮਰਨ ਦਾ ਨਾਂ ਚਾ ਲਏ ਕੰਬ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਹੈ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਕੌਣ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਸ਼ਿਕ ਮਰ ਗਏ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੜਾ ਅਚਰਜ ਹੋ ਗਿਆ, ਆ ਕੀਰਤਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਥੱਕ ਜਾਂਦਾ, ਲੰਮਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ, ਤਕਰੀਬਨ ਬਹੁਤਾ ਚਿਰ ਲੰਮਾ ਹੀ ਪਿਆ ਰਿਹਾ। ਕੁਝ ਇਸ ਡਰ ਨਾਲ ਵੀ ਕਿ ਜਾ ਕੇ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨਾ, ਇਤਨਾ ਚਿਰ ਬੈਠਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਥੱਕ ਜਾਵਾਂ। ਇਹ ਸਰੀਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸਦਾ ਥਕੇਵਾਂ ਕਦੇ ਮੁੱਕਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜਿੰਨਾ ਥਕੇਵਾਂ ਉਤਾਰੋ ਉਤਨਾ ਹੋਰ ਚੜ੍ਹਦਾ ਜਾਂਦਾ। ਲੰਮਾ ਪਿਆ ਤੇ ਨੀਂਦਰ ਆ ਗਈ, ਸੌ ਗਿਆ ਤਾਂ ਵੇਖਿਆ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਬੈਠੇ ਹਨ। ਮੈਂ ਅਸਚਰਜ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਸਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮੋਏ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਤੁਸੀਂ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਗਏ। ਆਖੇ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਉੱਠ ਬੈਠਾ ਸਾਂ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ, ਆ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਸਿਮਰਨਾਥ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦਾ ਸਾਂ ਤੇ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਨੂੰ, ਆ ਸਿਮਰਨਾ ਦੰਦ ਦੀ ਮਾਲਾ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦਾ ਸਾਂ, ਤੇ ਕਿਤਨਾ ਚਿਰ ਹੋਇਆ ਆ ਜਿਹੜੀ ਮਾਲਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਨਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਰੱਖਦਾ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਆ ਵੱਡੀ ਮਾਲਾ ਕੋਈ ਸੋਹਣੀ ਨਹੀਂ ਬਹੁਤੀ, ਐਵੇਂ ਪੱਦੀ ਮਾਮੂਲੀ ਜਿਹੀ ਜਾਪਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਹਰਿਦੁਆਰ ਗਏ, ਉੱਥੋਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਆ।
कितना चिर होया ऐसा फुरना होया एडी प्रेरणा हुई प्रबल कि मैं वो चिट्टी माला रख ली रख दिती ते ए लकड़ी दी माला लै ली ते पंडित जी नूं पिया दसना भी मैं ए माला जितने भी ये माला लई है इस ते इतना भजन हुंदा है इतना पाठ हुंदा है कि आश्चर्य है। हस के कहन लगे तेरी माला दा ही तां पुन मिलिया है आ हुण जट होया सुपना पिया हुंदा है। सत्संगत बोलो श्री वाह। तो ए जपना ए व्यर्थ नहीं जांदा ए कितना किते जाके जरूर फलदा तुहानू फलदा है तुहाडे बच्चियां नू फलेगा तुहाडे परिवार नू फलेगा। कदे मन विच ए ना आवे भी मैं जो जप रहा खबर नहीं फल देवेगा कि ना देवेगा क्योंकि मनुखा जन्म तो मिलदा ही जपन वास्ते है। सहवाग जिन पई परापत मानुख दे हुरिया गोविंद मिलन की ए तेरी बरिया तो वारी है जिमें आए चला भी जानी पर इस वारी चो कोई लाह खट लै कोई लाभ लै लै। सहवाग जिन चले जन्म सवार वखर सच लै चले जन्म सवार वखर सच लै पत पाए दरबार सतगुर शब्द भै। पंडित जी नूं वेख के मैं पिया कहना तुसी बड़े कमजोर हुंदे साओ इंज मैनूं मुंडा सी बड़े बुढड़े हो गए हो तुहाडे हथ भी कंबदे सन तुहाडा सिर भी कंबदा सी नते जापदा जिवें जवान होए बैठे हो चेहरे दा रंग ही होर हो गया। आखन लगे हां जिहड़े मर के जीउंदे हन उहनां दे रंग एवें ही हो जांदे के जीउंदे सन तुसी भी मर गए साहब ठीक है फिर जी पए हो। कहने लगे सब कोई जीउंदा है जे कोई नाम जपे या जपिया मिल जाए भावे कोई रुपया आप खट लवे ते भावे किसे नूं कोई बहुत पवे कोई दे देवे ये दिता भी तो मिल जांदा है। लोकी आंदे ने आप करिए तां मिलदा है जी दूजे दा कीता नहीं मिलदा। इहो जे संशय कढ़न वास्ते ही ये सुपने आउंदे हन ये कौतक हुंदे हन ये नजारे दिखाए जांदे हन कि मत कदे किसे वेले मन विच संसा आ जाए तो संसिया दी निवृत्ति हुंदी है। कोई भी सुपना आउंदा बिना मतलब तो नहीं हुंदा। सत्संगत बोलो श्री वाह। और मैं वेख वेख के हैरान पिया हुंदा मकान तां ओही है जिस विच रहिंदे सन पर उसदे बाहर जितने दरख्त बूटे जो कुछ सी सब सफाई कीती हुई है। मैं बड़ा हैरान एडी रौनक सी ते हुण ए वैरान जिहा क्वार्टर नजर आउंदा जिहदे विच तुसीं रहिंदे सा। आखण लगे वैरान इन्हां ने कर छड्या इन्हां सोचिया भी बहण वाला चला गया हुण की लोड़ है। पर ए कोई नहीं समझदा जे नाम जपिया जाए कदे कोई मरदा नहीं ना किते जांदा है। हां रूप वटा जांदा है जे बुढड़ा है कमजोर है बलहीन है बीमार है तां सारे रोग निवृत करके नौ बर नौ हो के मुड़ आन बैंदा। पर किस वास्ते इस वास्ते कि हुण मैं जपांगा हुण मैं संगत करांगा हुण मैं संगत विच अपनी छां बनावांगा। ये इशारे हन उहनां नूं जिन्हां दे हथों ये समां अजे गया नहीं जिन्हां दे हथ विच अजे ये समां है जिहड़े कर सकदे हन करदे हन तां वाह वाह शाबाश एदों वड्डा पुन होर कोई नहीं। जिहड़े नहीं कर रहे ये पूरने उन्हां वास्ते पाए गए क्योंकि संसार तो है मुसाफिर खाना आया है उसने चला जाने जाके फिर भी आ जाने साथ संगत। पर ये आना उन्हां दा ही सफला होएगा जेड़े जप के जाने जेड़े जपिया लैके जाने। संगत भी जदों असीं आके बहिंदे हाँ कुछ असी जपदे हाँ कुछ बाकी दे बैठे जप रहे हुंदे हन इन्हां सारिआं दा नफा इकट्ठा हो जांदा। इस वास्ते संगत दी ताकीद है कि मिल साध संगत पज केवल नाम बहुतियां दी वड्डी बरकत हुंदी है। जिस घर विच भरा कट्ठे हुंदे हन कट्ठे रहिंदे हन वंड वंडाई नहीं करदे जे एक लख है तां लखपति हन जिन्ने वंड लैणगे तां 30,000 फिर लखपति नहीं रहणगे। सत्संगत बोलो श्री वाह। तिन्ना भरावां कोल इक्को मोटर है तां वही मोटरां वाले हन मोटर ते चढ़दे हन वखरे वखरे हो गए इक भी इच्छे ना आई हुण हुण कोई नहीं मोटर वाला कहिंदा। तो ये कठियां दी बरकत है जे भरा कठे रहन तां उहनां दी आमदन विच बरकत उहनां नूं उत्तों बख्शीशां उहनां दी बरादरी दी इक मुठ ते ये वड़ा बल है ये पंज उंगलां जे मिल जाण ते गसुन बन जांदा।
जिदे मूह तो वज जाए तद बन दिंदा, ते जे ये उंगलां निखर जाण ते एक उंगली नूं जिवें कोई मरोड़ छड्डे, इसका कोई बल ही नहीं। आ झाड़ू दे टीले जे वखरे वखरे हो जाण तां इक इक टीला है, जे कट्ठे इक मुठ हो जाण ते सारा कूड़ा अंदरों कढ के बाहर सुट दिंदे। एक एक टीला तां कुछ नहीं कर सकदा। तो साहिब आखदे इसे तरह नाम जपना भी कले कले दा कोई वड़ा बल नहीं, ये वड़ा बल ता आण के बनदा है जिस वेले मिल साध संगत बज केवल नाम। एक बारी चा जपन सारे श्री वाह, कितनिया कु माला फिर गईया, कितना कु पुन बच गया। इस वास्ते आखिया संगत को गुण बहुत अधिकाई, संगत दा बहुत गुण है, वड़ा गुण है। किड़ा कु गुण है के तोते ने संगत की महापुरख दी ते पड़ सूआ गणक उदारे। ते तोते संसार च थोड़े फिर दे, किसे होर तोते ने कदे क्यों ना किसे नूं तारिया, पर संगत दा फल से। संगत करिए साध की, सानू हुण साध नहीं लभदा वखरे वखरे टोल दे फिरिए किन्ने क लभ लांगे। आ साध नाव बैठा होए नानक सब सागर पार, ऐसे बंदा बंदा साध है। जो भी कोई संगत विच आ जुड़िया है सारे साध बन गए, और जितना कुछ जप रहे हैं ये जपन की बरकत नाल इकले नहीं तरनगे अनेकां नूं तारनगे, क्योंकि संगत जहाज है। जहाज विच कितने चढ़ जाते हैं, जहाज आप भी पार हुंदा है ते जितने जहाज विच चढ़ते हैं वह भी पार उतरते हैं। ताहीं साहिब ने आखिया मैं लैणे दे हिरदे ते भी बैठा हाँ, पर एक मेरा थां होर भी है, केड़ा के पुन सत संगत होर निस्तिन बसबो मैं करूं। दूजा मेरा थां है संगत विच, एक तां मैं बैठा हाँ लैणे दे हिरदे ते, मत मैनू किते मड़ियां च जाके लभदे फिरो, गोरां च जाके तलाश करदे फिरो, कोई बना लेगा मड़ी कोई बना लेगा गोर, पर मैं ना मड़ी विच रहिंदा ना गोरां च समांदा। बाबा मड़ी ना गोर गुर अंगद के हिए ने, जे चाहुंदे ते सदा वास्ते शरीर सन्मुख रख दे, पर नहीं मर्यादा जो अपनी बनाई, अपनी मर्यादा नूं आप ना निभाउणगे तां दुनिया नूं किवें आखणगे। इस वास्ते अपना बनाया कानून भी भावें होवे उस नूं भी सब कोई सिर मथे रखदा। सोदर आरती गावीए अमृत वेले जाप उचारा, अमृत वेले वास्ते जप जी साहब, शामां नूं सोदर ते आरती, सोदर दा पाठ, दो वेले दा सतसंग हजूर ने आप भी कीता है ताकीद भी कीती है। जिथे सत्संग होएगा जिथे नाम जपीवेगा, फिर साहिब आखदे जिथे नाम जपिए प्रभ प्यारे से अस्थिर सोहिन चवारे, जिथे नाम ना जपिए मेरे गोविंदा से ही नगर उजाड़ी दियो। ओ मकान तां की नगर उजड़ जांदे हन जिन्हां नगरां विच कोई नाम जपण वाला नहीं हुंदा, और जिन्हां कखां दियां कुलियां विच भी किसे ने बह के नाम जपिया उन्हां कुलियां नूं भी केडे भाग लगे सन। ते वडियाई संगत विच है, जे जपियाई तां भी संगत विच आ, जे नहीं हो जपिया तां भी संगत विच आ, जपण वाला हो जाएगा। हजूर ने जिस वेले करतारपुर वसाया ते आन विराजे, दो वेले दा नितनेम संगत वास्ते दरवाजा खोल दिता, आओ भई मुक्त जुगत दा दरवाजा है, जो सवेरे आ सकते हैं सवेरे आवन, शामां नूं आ सकते हैं शामां नूं आवन, वडियाई उन्हां दी जिहड़े दोवें वेले आवन। सोदर आरती गावीए अमृत वेले जाप उचारा, पैर संसारी कपड़े मंजी बैठ की आपा सारा, फिर था प्यो लैणा जीव दे गुर अंगद सिर उपर तारा। कई पिछों गद्दीदार बन बैठे, पर साहिब ने आखिया नहीं, ये बख्शीश उन्हां नूं जिन्हां नूं हजूर अपने हुंदियां दे बख्शीश बख्शी, था प्यो लैणा जीवन दे पिछों कई झगड़े पै जाणगे। आ पै गया ना वाहिगुरु बन गए बाबे बकाले, क्योंकि अंत वेला सी अठवें पातशाह दा, संगत बेनती की गरीब नवाज किसे दी बाह नहीं जे फड़ाई, ते चल पए हो। साहिब ने आखिया है मुकाम ही चलण दा, ते चलना चलना जे करी जाना चलण हार, चलण दा स्वाद तां है चलण हार नूं जान लिया हो, फिर तो सीधा जाता है उसकी गोद विच, और चलन का उसनु अंत वेले दुखी नहीं होंदा, वो हसदा जाता है क्योंकि अपने घर पिया जाता है। ते जिन्होंने चलन हार नू नहीं जानिया वो जिस वेले चलन का वेला आया तो रोंदे गए, जिवें आखिया है बड़े बड़े दुनिया दे राजे।
राजे इसे तरह ही अपने चरणों का प्यार बख्शन जिदा प्यार तुहानू दिता होया। वाहिगुरु जी का खालसा।